Jerusalem. Praise the Lord. Praise the Lord. Blessed be the name of the Lord. Let's just worship the Lord. Praise God. Father, we bless you. Father, we worship you. Father, we honor you. We thank you for your presence. हम तेरी उपस्थिति के लिए धन्यवादी हैं। We thank you for your worship and your people. हम प्रभु धन्यवाद देते हैं जिन्होंने तेरी आराधना स्तुति करी। Now we wait upon you, Father. प्रभु हम तेरा इंतजार करते हैं। To speak to us by your word. ताकि तू हमसे अपने वचन के द्वारा बात कर। In Jesus' name we ask it. यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं। Amen and amen. आमीन और आमीन। Well, God bless you and welcome. प्रभु आपको आशीष दे और आपका स्वागत है। It's good to be here again. ये अच्छी बात है कि हम यहाँ दोबारा हैं। And if you have your Bibles, अपनी बाइबल खोल सकते हैं। I'd like to read from Joshua chapter 1. हम चाहते हैं कि हम निकालें यहोशू की पुस्तक। And Ephesians chapter 4. और इफिसियों की पुस्तक उसका चौथा अध्याय। So Joshua chapter 1, we want to read from verse 1 to 9. यहोशू 1 उसकी 109 आयत तक। And from Ephesians 4, we read from 11 to 13. और इफिसियों 4 उसका 11 से 13 तक। So I read from Joshua chapter 1. Moses, my servant, is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, thou and all this people, unto the land which I do give to them, even to the children of Israel. यहोवा के दास मूसा की मृत्यु के बाद यहोवा ने उसके सेवक यहोशू को जो नून का पुत्र था कहा, मेरा दास मूसा मर गया है, सो अब उठ कमर बांध और इस सारी प्रजा समेत यरदन पार होकर उस देश को जा जिसे मैं उनको अर्थात इसराइलियों को देता हूँ. Every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said unto Moses. उस वचन के अनुसार जो मैंने मूसा से कहा, अर्थात जिस जिस स्थान पर तुम पांव धरोगे, वो सब मैं तुम्हें दे देता हूँ. From the wilderness of this Lebanon, even unto the great river, the river Euphrates, all the land of the Hittites, unto the great sea, towards the going down of the sun, shall be your coast. जंगल और उस लबानन से लेकर प्रात महानद तक और सूर्यास्त की ओर महासमुद्र तक हितियों का सारा देश तुम्हारा भाग ठहरेगा. There shall not be any man be able to stand before thee all the days of thy life. And as I was with Moses, so I will be with thee. I will not fail thee nor forsake thee. तेरे जीवन भर कोई तेरे सामने ठहर न सकेगा. जैसे मैं मूसा के संग रहा, वैसे ही तेरे संग भी रहूंगा. और ना तो मैं तुझे धोखा दूंगा और ना तुझको छोड़ूंगा. Be strong and of a good courage, for unto this people shall thou divide for an inheritance the land which I swear unto their fathers to give them. इसलिए हियाव बांध कर दृढ़ हो जा, क्योंकि जिस देश के देने की शपथ मैंने इन लोगों के पूर्वजों से खाई थी, उसका अधिकारी तू उन्हें करेगा. Only be thou strong and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand or the left, that thou mayest prosper whithersoever thou goest. इतना हो कि तू हियाव बांधकर और बहुत दृढ़ होकर जो व्यवस्था मेरे दास मूसा ने तुझे दी है, उन सब के अनुसार करने में चौकसी करना, और उससे ना तो दाहिने मुड़ना और ना बाएं, तब जहां जहां तू जाएगा वहां वहां तेरा काम सफल होगा. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Thou mayest observe to do according to all that is written therein, for then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. व्यवस्था की ये पुस्तक तेरे चित्त से कभी ना उतरने पाए, इसी में दिन रात ध्यान किए रहना, इसलिए कि जो कुछ उसमें लिखा है उसके अनुसार करने की तू चौकसी करे, क्योंकि ऐसा ही करने से तेरे सब काम सफल होंगे और तू प्रभावशाली होगा. Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. क्या मैंने तुझे आज्ञा नहीं दी? हियाव बांधकर दृढ़ हो जा, भय ना खा और तेरा मन कच्चा ना हो, क्योंकि जहां जहां तू जाएगा वहां वहां तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे संग रहेगा. We want to turn to Ephesians chapter 4. We want to read from verse 13. Or verse 11 rather, sorry, verse 11. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. और उसने कितनों को प्रेरित नियुक्त करके और कितनों को भविष्यवक्ता नियुक्त करके और कितनों को सुसमाचार सुनाने वाला नियुक्त करके और कितनों को रखवाले और उपदेशक नियुक्त करके दे दिया. For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. जिससे पवित्र लोग सिद्ध हो जाएं और सेवा का काम किया जाए और मसीह की देह उन्नति पाए. Till we all come to the unity of the faith, of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. जब तक कि हम सब के सब विश्वास और परमेश्वर के पुत्र की पहचान में एक ना हो जाएं.
और एक सद मनुष्य ना बन जाएं और मसीह के पूरे डील डॉल तक ना पड़ जाएं। Let us pray once more. एक बार फिर से प्रार्थना करेंगे। Heavenly Father, स्वर्गीय पिता, we thank you for your holy word. हम तेरे पवित्र वचन के लिए धन्यवादी हैं। May you come and interpret it to our hearts and to our lives. ये परमेश्वर ऐसा होने पाए तू आए और हमारे हृदय में वचन अनावरण करे। Empower people with virtue, Lord. और अपने लोगों को भर दे प्रभु। With strength. सामर्थ से। With the quickening power. और उस जिलाने वाली सामर्थ से। Granted, Father, in Jesus I ask it. हम यीशु मसीह के नाम मांगते प्रभु सुने। Amen. You may be seated. आप बैठ सकते हैं। Blessed be the name of the Lord. प्रभु का नाम मुबारक हो। Thank you, Jesus. प्रभु का धन्यवाद हो। Hallelujah. Hallelujah. So this morning I have a title. और इस सुबह मेरे पास शीर्षक है। The Ephesian land of promise is here, as revealed by Malachi 4. इफिसियों का वादा किया हुआ देश यहाँ पर है, जैसा कि मलाकी 4 के द्वारा प्रकट किया गया। That's my title. ये मेरा शीर्षक है। The Ephesian land of promise is here, as revealed by Malachi 4. इफिसियों का वादा किया हुआ देश यहाँ पर है, जैसा कि प्रकट किया गया मलाकी 4 के द्वारा। I have a subject. मेरा The manifestation of God's spiritual Joshuas to take the bride into the Ephesians promised land. परमेश्वर के आत्मिक यहोशुओं का प्रकटीकरण, ताकि उसकी दुल्हन को उस इफिसियों के वादे के उद्देश्य में ले जा सके। That's my subject. ये सब्जेक्ट है। And I have an inspiration. और भाई प्रेरणा है। Cross over. पार करो। Conquer. जीतो। Possess your inheritance. और उसका कब्जा कर लो। Cross over. पार करो। Conquer. जीतो। And possess your inheritance. और कब्जा कर लो अपनी जायदाद का। Oh, glory to God. परमेश्वर की तारीफ हो, महिमा हो। God did not call Israel out. परमेश्वर ने इज़राइल को बाहर नहीं बुलाया था। To stay in the wilderness. कि वो जंगल में रहते। God called Israel out. परमेश्वर ने इज़राइल को इसलिए बाहर बुलाया। To take them into the land. ताकि वो उस देश में ले जा सके। God didn't just call you out. परमेश्वर ने आपको इसलिए बुलाया है। To bring you out. ताकि आपको बाहर बुलाए। God called you out. आपको बाहर इसलिए बुलाया है। To take you in. ताकि आपको अंदर ले जा सके। He's called you out of something. आपको किसी चीज से बाहर ले जा सके, ले आया। Into something. ताकि किसी और में ले जाए। Oh, blessed be the Lord. प्रभु का नाम मुबारक हो। So this book of Joshua, यहोशू की पुस्तक में, Brother Branham says, भाई ब्रैनम ने कहा, is the book of redemption, ये छुटकारे की पुस्तक है, of the Old Testament, पुराने नियम की, and the book of Joshua, और यहोशू की पुस्तक, is the book of Ephesians, इफिसियों की पुस्तक है, so Ephesians, और इसलिए इफिसियों, and Joshua, और यहोशू, is the same book, वो एक ही जैसी किताबें हैं, God told Joshua, परमेश्वर ने यहोशू को बताया, every place, हर एक जगह, you put your foot, अपने पैरों को जो तो रखेगा, belongs to you, तेरी हो जाएगी, every single place, हर एक जगह, your foot of faith, जहाँ तेरे पैर विश्वास पड़ेंगे, promises of God, परमेश्वर के वादा के द्वारा, it belongs to you, वो तेरे हो जाएंगे, healing belongs to you, हर एक चीज चंगाई तेरी हो जाएगी, deliverance belongs to you, छुटकारा तेरा हो जाएगा, breakthrough belongs to you, हर एक चीज तेरी हो जाएगी, power belongs to you, सामर्थ तेरी हो जाएगी, spoken word belongs to you, बोला हुआ वचन तेरा हो जाएगा, adoption belongs to you, लेपनपन तेरा हो जाएगा, whatever God promised, जो भी तरफ परमेश्वर वचन है, it belongs to God's people, वो परमेश्वर के लोगों का है, that's why आप यहाँ इसीलिए हैं। He died to bring promises to you. ये वादे परमेश्वर के आपके लिए हैं। And Peter said, और पत्रस ने कहा, by these promises, इन वादों के द्वारा, we become partakers. हम इसलिए सहभागी हैं। Of His divine nature. उसकी दिव्य नेचर के द्वारा। Blessed be the Lord. परमेश्वर का नाम मुबारक हो। So redemption, इसे छुटकारा, is in two parts. वो दो भागों में है। Redemption, छुटकारा, is in two parts. दो भागों में। Coming out of, किसी चीज में से बाहर निकलना, and going into, और किसी चीज में वापस आना, so it's not one part, एक तरीका नहीं है, is that you come out of this church or come out of this religion, no, it's not that, ये ऐसा नहीं है किसी चर्च से बाहर निकलना दूसरे चर्च में जाना, it's two parts, ये दो भागों में है, come out of, किसी में से बाहर निकलना, go into, और किसी और में जाना, we come out of, आप किसी में से बाहर आए, we want to go into, आप किसी में बाहर जाना चाहते हैं, hallelujah, hallelujah, praise God, praise God, so watch, इसे क्या, this is Brother Branham, भाई ब्रैनम क्या कहते हैं, we find out, हम पाते हैं, we have come to another Ephesians, हम एक और इफिसियों में आ चुके हैं, another Ephesus now, एक और इफिसस में आ चुके हैं अभी, where our intellectual denomination, हम मानसिक डिनोमिनेशन नहीं, our educational program,
और किसी भी एजुकेशनल या शिक्षण प्रोग्राम में नहीं हैव कम टू इट्स जॉर्डन हम यर्दन तक आ चुके हैं वी मस्ट हैव एन इफिशियंस अगेन हमें हमारे पास से दोबारा इफिशियंस होना जरूरी है नाउ दिस प्रॉमिस देखिए ये वादा ऑफ इफिशियंस अगेन ये इफिशियंस दोबारा होने का वादा इज अ हिडन मिस्ट्री ये एक छुपा हुआ भेद है बिकॉज द बाइबल क्योंकि बाइबल ओनली स्पीक्स अबाउट सेवन एजेस बाइबल के सात दिन से काल के बारे में बताती है द लास्ट एज आखिरी युग बीन लाउडिसिया वो लोदी के अगली शकल बट गॉड प्रॉमिस लेकिन परमेश्वर ने कहा था बियॉन्ड लाउडिसिया लोदिका के बाहर अ स्पेशल एज एक खास युग होगा विच इज द ब्राइड एज जो कि दुल्हन का युग होगा विच इज अनदर इफिशियंस जो एक दूसरा इफिशियंस होगा विच इज द प्रॉमिस लैंड जो कि वादे के वो देश होगा दैट यू आर गोना रिसीव क्या आप रिसीव करना चाहते हैं दैट गॉड प्रॉमिस वो परमेश्वर वो गलत नहीं है Praise God. So he said here, उसने कहा यहाँ पे we must have an exodus हमारा एक निर्गमन होना है to come out ताकि हम बाहर आए and then go into the rapture ताकि हम रैप्चर में जा सकें Hallelujah. So Moses इसे मूसा represented the law उसने व्यवस्था को दर्शाया and the law और व्यवस्था could not take the people over लोगों को बाहर निकाल के ले जाने सकी Joshua लेकिन यहोशू represented grace उसने अनुग्रह को दर्शाया So Moses इसे मूसा had to come to an end उसका एक अंत होना था Joshua यहोशू had to take over उसको लेना था उसके भाग को So Joshua was commissioned इसलिए यहोशू को ये सेवकाई दी गई to take the people over ताकि वो लोगों को उस पार ले जा सके Moses मूसा was commissioned इसलिए उसको सेवकाई दी गई to bring them out ताकि उनको बाहर निकाले but Joshua लेकिन यहोशू was commissioned इसलिए उसको सेवकाई दी गई to take them in ताकि उनको अंदर ले जा सके Joshua had three things to do यहोशू बस तीन चीजें थी करने के लिए cross over ताकि पार करे conquer the land जीते and divide the inheritance हालेलुया और कब्जा करे अपने राज्य पे और आज we have three things to do हमारे पास तीन चीजें करने के लिए cross over पार करो conquer जीतो and divide the inheritance और जायदाद को हासिल करो do you believe that आप कर सकते हैं हालेलुया हालेलुया praise Jesus and I believe today और मैं विश्वास करता हूँ आज that Ephesians 1 वो इफिसियों का देश is here वो यहाँ है It's not coming. वो आ नहीं रहा है. It's here. वो यहाँ है. We're gonna cross over. आपको पार करना है. We're gonna conquer. आपको जीतना है. And the land will be divided. और आपके लिए देश विभाजित किया जाएगा. Oh praise the Lord. Praise Jesus. Amen. Amen. So Brother Branham. By Branham. For a message called Paradox. Paradox. असत्य भास. 1965. 1965 में. This is what he said. क्या कहा सुनिए. So has the church world in this last day. So as the church will in this last day come along, जैसे कि church world आखिरी दिनों में वापस आया है, it plays a part, उसने अपना एक खास role निभाया है, but it must cease, वो रुकना है. You see, since last church ages, जैसे कि हम देखते हैं आखिरी कलीसिया काल, we have had church, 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 bishops and popes, we had all of that. हमने देखा जैसे कि चर्च कलीसिया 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 बिशप हुए पोप हुए सब थे and all the churches और सारी कलीसियाएं comes to an end एक अंत पे आईं so the church system in this message इसलिए जो चर्च का सिस्टम है इस संदेश में let me say that again मुझे दोबारा कहने दीजिए the church system चर्च का कलीसिया में जो तंत्र है has been established in this message जो इस संदेश में स्थापित किया गया है come to an end उसको अंत में आना है अंत होना है आफ्टर 50 years, 50 सालों के बाद of having this prophet message on the earth, ये इस नबी के संदेश जो पृथ्वी पर है उसके बाद it had interpretations and men ideas across the world, और उसके काफी अनुवाद हुए और मनुष्यों की भाषाएं आई but amidst all of that, उसके इसके अलावा God promised, परमेश्वर ने वादा किया another Ephesians, एक अलग इफिसियों का God promised परमेश्वर ने वादा किया है to take his people over Jordan ताकि वो अपने लोगों को यर्दन के पार ले जा सके and God और परमेश्वर going to raise up आपको उठाने वाला है his Joshuas अपने यहोशुओं को not one Joshua एक यहोशु नहीं his Joshua उसके यहोशु लोग God going to raise up परमेश्वर उठाने वाला है a fivefold ministry पांच प्रकार की सेवकाई को to take the people over ताकि लोगों को पार ले जा सके oh hallelujah hallelujah do you believe क्या विश्वास करते हैं God promised that परमेश्वर ने वादा किया है Hallelujah Hallelujah Amen Amen So Brother Branham says Brother Branham ने कहा the church has played a part
पर कलीसिया ने एक रोल निभाया but it must cease. लेकिन उसको अंत होना उसका. There has got to be an Ephesians और एक इफिसुस का होना बहुत जरूरी है of this journey, इस यात्रा में as there was of other journeys. जैसे कि और भी बहुत सी यात्राएं हैं there has to come an Ephesians इसलिए एक इफिसुस का होना बहुत जरूरी है this journey. ताकि इस यात्रा में एक इफिसियन का होना जरूरी है. Regardless of what church you go to, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि चर्च कहां जा रहे हैं. Regardless of what books you read, आप इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कौन सी किताबें पढ़ रहे हैं. This is a promise. ये एक वादा है. Not a Corinthians. एक कुरिन्थियों नहीं है. Not a filthy church. कोई गंदा चर्च नहीं है. Not Hebrews. कोई इब्रानियों नहीं है. A baby church. छोटा बेबी चर्च. Not Galatians. कोलोसियों की कलीसिया नहीं है. A law church. एक व्यवस्थापक चर्च. A legalistic church. एक कानून के चलते चलता चर्च. But we are promised. हम वादा किए हुए हमारे साथ. Another Ephesians. एक इफिसुस का. You see in Ephesians. इफिसियों में आप देखिए. Husband love their wives. पति अपनी पत्नियों से प्यार प्रेम करेंगे. In Ephesians. इफिसियों में. Children obey their parents. बच्चे अपने माँ बाप का कहना मानेंगे. In Ephesians. इफिसियों में. We are predestinated unto adoption. हम पहले से ही चुने गए हैं लेपालपन के लिए. In Ephesians. इफिसियों में. We put on the whole armor of God. हमें सारे हथियार अपने बांध लेने हैं. In Ephesians. इफिसियों में. We wrestle against flesh and blood. हम सबसे हम इससे युद्ध करेंगे. In Ephesians. और इफिसियों में. Oh hallelujah. Hallelujah. Grieve not the Holy Spirit. हम पवित्र आत्मा को दुखी नहीं करेंगे. Whereby you are sealed. जिससे कि हमारे पास आप और मोहर दी गई. Scripture. और ये सारे वादे is in Ephesians. ये इफिसियों में ही हैं. You see Ephesians. इफिसियों is that Ephesus church. वो इफिसुसी कलीसिया है. That was the Alpha church. जो कि starting church था. That was Paul's church. जो कि पौलुस का चर्च था. Isn't that right? ये क्या सही नहीं है. And William Branham, और भाई ब्रानम, he was sent, इसलिए भेजा गया, to turn our hearts, ताकि वो बदल हृदय को परिवर्तन करे, back to Ephesians, ताकि यीशु की ओर उनको हृदय परिवर्तन करे, to the faith, ताकि उन विश्वास की ओर परिवर्तन करे, back to what the early church had, उस वे फेथ की तरफ मोड़े जो शुरुआत के चली समय था. So before we go forward, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, we have to go back, हमें पहले पीछे जाना चाहिए, and pick up the faith, ताकि हम उस विश्वास को उठा सके, then we can go to the rapture, ताकि हम आगे रक्षा की ओर बढ़ सके. Then we can go to the wedding supper. ताकि हम उस मेले के ब्याह में पहुंच सके. Then we can go to the millennium. ताकि हम उस सत्रावी में पहुंच सके. The name of the Lord. उसका नाम मुबारक. So Brother Branham says. भाई ब्रानम ने कहा. Listen to these words. इसको ध्यान सुने. Hallelujah. Hallelujah. He said, Do you see what coming onto the Jordan meant? आपको क्या मालूम है कि यर्दन पे आना का मतलब क्या होता है? Let's cross over now. अब आइए इसे पार करें. Let's quit playing. अब खेलना बंद करें. The visions never failed. Division. The visions. दर्शन कभी बेकार नहीं होते. He said we were cross Jordan. हमने यर्दन पार की है. And listen to what he said after that. उसके बाद देखिए. God. परमेश्वर. Break to us the seals. उसने मोहरें हमारे लिए खोली. On the back of the book. जो पीछे लिखी हुई थी. He is asking God. वो परमेश्वर कह रहा है to reveal the seven thunders, ताकि हमें सर्दन सात गर्जन पर प्रकट करे, on the back of the book, जो पिता आपके पीछे लिखी हुई है, so we could cross Jordan, ताकि हम यर्दन पार कर सके. No thunders, वो भी और बात नहीं. You can't cross, आप बिना थंडर के अलावा आप उसको पार नहीं कर सकते. You will make a circle in the six seal wilderness, आप केवल एक गोला बन घुमा सकते हैं. Under the seven seal, उन सात मोहरों के अंडर में, there was silence, वो सन्नाटा था. For half an hour, आध घंटी तक के लिए. The devil didn't understand what was happening there. और शैतान ये समझ नहीं पाया कि हुआ क्या था. Because every other seal had a symbol. और बाकी और कली मोहरों में एक चिन्ह था. So God put silence. इसलिए परमेश्वर ने उसमें सन्नाटा दे दिया. And under that silence, और उस सन्नाटे के नीचे, He is doing a work in your heart. वो आपके हृदय में एक काम कर रहा है. He's doing a work in your life. आपके जीवन में काम कर रहा है. Hallelujah! Praise God! Amen! तारीफ हो. So Brother Branham says, भाई ब्रानम ने कहा, God, परमेश्वर, break to us the seals, उसने हमारे लिए मोहरें तोड़ी, that's on the back of the book, जो कि किताब के पीछे थी, let us enter into that great place now, इसलिए आइए उस महान जगह में एंटर करें, for Joshua, क्योंकि यहोशू, divided the people, उसने देश को विभाजित किया था लोगों के लिए, their inheritance, उनकी जायदाद को, that God had left them, जो कि परमेश्वर ने उसको ले छोड़ी थी, there was no inheritance, उनके कोई जायदाद नहीं थी, without going on the back of the book, जो बिना किताब के पीछे जाए हुए कोई जायदाद नहीं होती. Right. क्या सही नहीं. So Luther preached justification.
लूथर ने न्यायोचित ठहरना प्रचारा वेस्ली प्रीच सैनिफिकेशन वेस्ली ने पवित्र करना प्रचारा बर्बानम नेम्ड व्हाट दे प्रीच भाई ब्रैनम ने उनका नाम लिया कि उन्होंने क्या क्या प्रचारा बर्बानम आइडेंटिफाई व्हाट दे प्रीच भाई ब्रैनम ने उस बात को पहचाना कि उन्होंने क्या क्या प्रचारा ऑल द सर्मन्स ऑल जितने भी सारे मैसेजेस जितने भी संदेश थे बर्बानम कॉल्ड लूथर मैसेज भाई ब्रैनम ने कहा ये लूथर के संदेश हैं जस्टिफिकेशन जस्टिफिकेशन न्यायोचित ठहरना ऑल व्हाट वेस्ली प्रीच जो कुछ वेस्ली ने प्रचारा ही कॉल्ड दैट उसने बोला कि पवित्रीकरण का संदेश और जो कुछ पेंटिकॉस्टल प्रचारा he called that the baptism of the Holy Ghost. उसने बोला कि बपतिस्मा है पवित्र आत्मा का and he और यहां William Branham introduced to us उसने हमारे लिए उसने परिचित कराया the age of adoption उस लेपालपन के युग का he labeled it उसने इसका नाम दिया बिकॉज ही इंट्रोड्यूस द मसीहा क्योंकि उसने हमारा मसीहा से परिचय कराया हमने आखिरी रात में सुना था बिहोल्ड द लैम ऑफ गॉड देखो परमेश्वर का मेमना विलियम ब्रैनम भाई ब्रैनम वाज सेंट टू इंट्रोड्यूस जीसस क्राइस्ट वो इसलिए भेजा गया ताकि यीशु मसीह का परिचय करा सके ही प्रेजेंटेड जीसस क्राइस्ट उसने यीशु मसीह को आपके सामने प्रस्तुत किया लॉर्ड आई शाउट अ प्रेजेस परमेश्वर की तारीफ हो हालेलुया हालेलुया You saw a deep call to the deep. आपने वो deep वाले deep का वीडियो देखा है? But the man will preach. भाई ब्रैनम ने प्रचारा. And at the end of the service, at the end of the service. और उस सर्विस के अंत में. He will say, you know what I'm waiting on. आप वो कहता है कि आप जानते हैं मैं किसका इंतजार कर रहा हूँ? You know what I am waiting on. आप जानते हैं मैं किसका इंतजार कर रहा हूँ? I am waiting on the angel of the Lord. मैं उस परमेश्वर के दूत का इंतजार करता हूँ. Hallelujah, hallelujah. All of a sudden, एकदम से, after a while, एकदम ही थोड़ी देर बाद, he will say he is here. उसने कहा वो यहाँ है. And when he said he is here, जैसे उसने कहा वो यहाँ है, he said I take every spirit under my control. उसने कहा कि मैं हर एक आत्मा को अपने अंडर में लेता हूँ. For the glory of God, ताकि परमेश्वर की महिमा हो. Which man have that? किस मनुष्य के पास ऐसा था? Which minister have that? किस मनुष्य के पास ऐसा होता? Which preacher have that? किस प्रचारक पास ऐसा था? Then we are striving. इसलिए हम लड़ रहे हैं. We are fighting. हम लड़ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं. To press on. ताकि हम और दबा सकें. To adoption. उस लेपालकपन की ओर. But they are going to be adopted sons on the earth. यहाँ पर पृथ्वी पर लेपालक पुत्र होंगे. With the angel. जब दूत With the angel of the Lord, जो उस परमेश्वर के दूत के साथ, and as I was with William Branham, और जैसा ही वो विलियम ब्रैनम के साथ था, so will I be with the faithful ministry. इसलिए मैं पार्क जगह की सेवकाई के साथ होऊंगा, as I was with William Branham, जैसा ही विलियम ब्रैनम के साथ था, so will I be with the Joshua's. और मैं इस यहोशुओ के साथ होऊंगा, this day, इसी दिन के यहोशुओ के साथ, the same God. वही प्लाट that worked with William Branham, जिसने विलियम ब्रैनम के साथ काम किया, is the same God. वही प्लाट that will work with a faithful ministry, जिसने वो परमेश्वर पांच प्रकार की सेवकाई के साथ काम करेगी. The sick is going to be healed. बीमार चंगे होंगे. The blind is going to see. अंधे देखेंगे. The dead is going to be raised up. मुर्दे जिलाए जाएंगे. The crippled is going to walk. और लंगड़े चलेंगे. The dumb is going to be speak. और गूंगे बोलेंगे. You are going to go free. और आप आजाद हो जाएंगे. You are going to receive the Holy Ghost. आपको पवित्र आत्मा मिलेगा. The power of God will come upon your life. परमेश्वर की सामर्थ्य आपकी जिंदगी पर आएगी. Hallelujah. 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 Christ Jesus. We are promised. हमने वादा किया गया है. The manifestation. ताकि वो प्रकटीकरण हो. Of the sons of God. ताकि परमेश्वर पुत्र का प्रकटीकरण हो एंड बॉर्न सन्स ताकि उस जय जन्म प्राप्त सन्स Amen. Sealed sons. मोहर किए हुए पुत्रों का Predestinated sons. पहले से चुने हुए पुत्रों का Speak the word. वचन बोलो And it's created just like that. और वो एक क्रिएशन हो जाएगी Amen. Praise Jesus. But Abraham. By Abraham. There was a woman. एक स्त्री थी She had no eyes. उसकी आंख ही नहीं थी She born without any eyes, no eyes. उसकी आंख ही नहीं थी अंदर Just an empty socket. और यहाँ खाली गड्ढे थे No eyes. कोई भी आंख की गुल्ली नहीं थी She came up on the platform. और वो मंच पे आई And Balaram prayed for her, spoke for eyes. और भाई ब्रैनम ने उसके लिए प्रार्थना करी और आंखों को बोला एकदम लॉसी जैसी Listen, listen. ध्यान सुने The eyes began to form. और आंख वहां बनना शुरू हो गई The eyes आंखें began to form. बनना शुरू हो गई In the middle of the eyes forming. और उन गड्ढों के बीच में Barabanam says stop hold it. भाई ब्रैनम का रुक जाइए I forget to ask you. मैं पूछना भूल गया What color eyes? किस आंख कलर की आंखें चाहिए What color eyes? किस कलर की
बड़ी आंखें चाहिए that you want to get. आप चांद आप पा जाती है किसके लिए Almighty God we serve. कितना महान परमेश्वर जिसके हम उपास लगते हैं हालेलुया हालेलुया Did you get that? क्या आपने उसे पाया? The eyes were forming in a socket. और उस गड्ढे में आंखें बन गईं. And Brother Branham stopped it. भाई ब्रैनम ने रोका. I said, I forget to ask you. मैं ये पूछना भूल गया. What color eyes you want? किस रंग की आंखें आपको चाहिए? And the woman said. और उस स्त्री ने कहा. I hear blue is a nice color. ब्लू एक अच्छा रंग है. She got blue eyes. और उसकी नीली आंखें हो गईं. Jesus Christ. यीशु मसीह. It's the same yesterday. वो कल. Today, आज and forever, और युगान युग एक साथ the Holy Ghost, और पवित्र आत्मा that was upon that prophet, वो उस नबी के ऊपर थी the Holy Ghost, वो पवित्र आत्मा that was upon that prophet, उस नबी के ऊपर थी he said I will ride this train once more, और मैं उसे कहा कि मैं सवारी दोबारा कसूंगा I will ride this train once more, सवारी दोबारा कसूंगा I will ride this train once more, उसने कहा मैं सवारी दोबारा कसूंगा मैं That same Holy Ghost. वही पवित्र आत्मा. Hallelujah. Oh glory. परमेश्वर की महिमा होए. Hallelujah. Hallelujah. So there was a great ministry. इसलिए हम एक महान सेवकाई के साथ हैं. That's ahead of us. Amen. So Brother Branham. भाई ब्रैनम. Listen. ध्यान सुने. According to Revelation 10. प्रकाशित वाक्य 10 के अनुसार. According to Malachi 4. मलाकी 4 के अनुसार. According to Luke 17:30. के अनुसार इसीलिए एक इफिसस का आना जरूरी है नोटिस ध्यान दीजिए ही इज नॉट टॉकिंग अबाउट सरपंचीड वो सरपंच के बारे में बात नहीं कर रहा रोम रोमियो के बारे में बात नहीं कर रहा अबाउट पोप पोप के बारे में बात नहीं कर रहा एंड अबाउट अदर थिंग्स ही इज नॉट टॉकिंग डॉक्ट्रिन किसी और मत सिद्धांत के बारे में बात नहीं कर रहा ही इज टॉकिंग अबाउट द रियल मैसेज फॉर द ब्राइड वो सही और बिल्कुल सच्चा संदेश जो दुल्हन के उसके बारे में बात कर रहा है टॉकिंग अबाउट वेयरिंग लॉन्ग ड्रेस और वो उस वेयरिंग लॉन्ग ड्रेस sisters dressed in this way. वो उस ड्रेस के बारे में बात कर रहा है जो लंबी ड्रेस जो उसने पहनी है. He is talking about that. इस बारे में बात नहीं कर रहा. He is talking about the promise. वो उस वादे के बारे में बात कर रहा है. That God has made. जो परमेश्वर ने बनाई है. That's what he's talking about. वो उस बारे में बात कर रहा है. Amen. You may be seated. आप बैठ सकते हैं. When God spoke to Adam, जब परमेश्वर ने आदम से बात की. Adam, you do this, I will do this. परमेश्वर ने कहा, आदम तू ये करना, मैं ये करूँगा. Adam fell. आदम गिर गया. Because man can't keep his word. क्योंकि मनुष्य परमेश्वर वचन को नहीं रख सकता. So you know what God said? देखा आपने परमेश्वर ने क्या कहा? I would not make a conditional promise. इसलिए मैं एक कंडीशन पे प्रॉमिस नहीं रखूंगा, वादा नहीं करूंगा. I would make an unconditional promise. बिना शर्त के एक वादा करता हूँ. He told Abraham, उसने अब्राहम से कहा, "Unto thee and thy seed, तेरे और तेरे वंश के लिए, have I given the land? मैंने देश दे दिया है. The people, they ain't even born yet. वो लोग अभी तक पैदा भी नहीं हुए थे. Hallelujah. That come like God telling you." इस तरह से परमेश्वर आपसे कह रहा है Your children, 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 children. आपके बच्चे बच्चे और बच्चे और बच्चे The land belongs to them. वो देश आपका है और उनका है Praise Jesus. Oh glory. परमेश्वर की महिमा होए परमेश्वर की महिमा होए No. God don't give a promise and take it back. परमेश्वर ऐसा नहीं कि वादा दिया और वापस ले लिया. We as humans do that. हम मनुष्य ऐसा करते हैं. Because we say, you know, if you behave nice, we give you this, and if you don't behave nice, we take it back, and you know, we do that. हम ऐसा करते हैं. अगर तुम अच्छा करोगे तो मैं ऐसा करूँगा. अच्छा नहीं करोगे तो मैं ऐसा नहीं करूँगा. But God can't do that. लेकिन परमेश्वर ऐसा नहीं कर सकता. He is God. वो परमेश्वर है. And God alone. वो परमेश्वर वही परमेश्वर है. So when he make a promise, जब वो वादा करता है, he has to keep his promise. उसको निभाना होता है. He has to keep it. उसको निभाना होता है. So when that mighty angel, और जब वो बलि स्वर्गदूत came down in Revelation chapter 10, और जब प्रकाशित वाक्य 10 में नीचे उतरता है, listen to this, ध्यान सुने, he swore by himself, उसने अपनी ही शपथ खाई, because there was nobody greater.
क्योंकि उससे महान कोई नहीं था। You always swear, आप हमेशा कसम खाते हैं by somebody greater, जो आपसे बड़ा होता है। But because there was nobody greater, क्योंकि उससे महान कोई और नहीं था। He swore by himself, उसने अपनी शपथ खाई। Because the book, इसलिए क्योंकि किताब, that was in heaven, जो स्वर्ग में थी, is now on the earth, वो पृथ्वी पर है। That book, वो किताब, no man was worthy, वो कोई भी उस लायक नहीं था, to look upon the book, कि उसकी ओर दृष्टि भी कर सके। John was weeping, वो यहोवा रो रहा था। John was crying, वो बहुत बुरा लग रो रहा था। Your name, आपका नाम, was in that book, उसी किताब में था। Your name, आपका नाम, was sealed, उसमें मोहर बंद था। Seven thunders, और सात गर्जन, in that book, उसके मोहर किताब में। That book was sealed, वो बुक मोहर बंद थी। With seven seals, सात मोहर के द्वारा। Somebody had to open it, किसी को उसे खोलना था। No man could open it, कोई मनुष्य उसे खोल नहीं। Only the Lamb could open it, केवल मेमने उसे खोल सकता था। When the Lamb opened it, और जब मेमने उसे खोला, he had a prophet on the earth, उसके लिए एक नबी होना था पृथ्वी पर। And the book, और बुक came to the prophet, वो नबी के पास आई। And the book, और बुक come आपके पास आ गई। Glory to God, परमेश्वर की महिमा हो गई। So no God, इसलिए आप परमेश्वर book, ये किताब, that was in heaven, जो स्वर्ग में थी, came with a mighty angel, वो बलि स्वर्गदूत के पास आई। God put the book, और उसने परमेश्वर इस किताब को लिया, into the prophet, और नबी के हाथ दिया। No God, परमेश्वर is going to put the book, इस किताब को, into a fivefold ministry, इस पांच प्रकार की सेवकाई में रखने जा रहा है। For the final call, उस आखिरी बुलाहट के लिए। The final voice, उस आखिरी आवाज के लिए। This book, ये किताब। This book, ये किताब। Gonna be in a fivefold ministry, वो पांच प्रकार की सेवकाई में होनी है। To call the final names, ताकि उन आखिरी नामों को बुला सके। Listen to this. इसको ध्यान सुने। You didn't come, आप इसलिए नहीं आए थे। Because you want to come, कि आप आना चाहते थे। You come, आप इसलिए आए। Because your name is in that book, इस किताब में आपके नाम लिखे हुए हैं। Amen. Jesus said, यीशु ने कहा, All, सब, All, सब, that the Father had given me, जिनको पिता ने चुना है, पिता ने मुझे दिया है, come, वो आएंगे। Hallelujah! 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 You are coming. आप आ रहे हैं। You are coming. आप आ रहे हैं। You are coming. आप आ रहे हैं। There's going to be a resurrection. एक दोबारा पुनरुत्थान होना है। There's going to be a power. एक सामर्थ होनी है। Power. सामर्थ। Coming to the church. जो कलीसिया में आएगी। Amen. होवे। परमेश्वर की महिमा होवे। Amen. Ha! Now watch. अब जानते क्या? Some people say, कुछ लोग कहते हैं, the seventh seal is not open, कि सात मोहर अभी तक खुली नहीं। Now watch. अब देखिए। First seal, पहली मोहर। Second seal, दूसरी मोहर। Third seal, तीसरी मोहर। Fourth seal, चौथी मोहर। Fifth seal, पांचवी मोहर। Sixth seal, छठी मोहर। The book is still closed, अभी भी बंद है। For the book to open, इसको खुलने के लिए, you have to pull back the seventh seal, उसको सातवीं मोहर खोलनी जरूरी है। And once the seventh seal break, एक बार जब सातवीं मोहर टूटती है, seven thunders, सात गर्जन, अपनी आवाजों को देते हैं। John was about to write, यहूदा उसको लिखने पर था, and God said, don't write it, और उसको बता ना कर दिया गया, seal it, मत कर, मोहर बंद कर दे, hide it, उस छुपा दे, the elect gonna get it, लेकिन चुने हुए इसको जानेंगे, only the bride, केवल दुल्हन, could receive the seven thunders, उस सात गर्जनों को पा सकेगी। Let me say it again. मैं दोबारा कहने दीजिए। Only the bride, केवल दुल्हन, could receive the seven thunders, उन सात गर्जनों को पा सकेगी। The seven thunders, सात गर्जन, is an exclusive bride promise. वो केवल केवल दुल्हन का वादा है। That promise, वो वादा, not bride only, वो खाली लिखा नहीं, bride only, केवल उसमें लिखा है, bride only, केवल दुल्हन, seven thunders, सात गर्जन, bride only, केवल दुल्हन, it's not for
church member. ये चर्च मेंबर के लिए नहीं है. It's not for the shock. वो भूसी के लिए नहीं है. It's only for a bread. वो केवल दुल्हन के लिए है. His wife. उसकी पत्नी के लिए. मैं वो साथ हुआ भी. उसकी पत्नी ने अपने आप को तैयार कर लिया. Oh, hallelujah. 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 Praise Jesus. Hallelujah. Glory. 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 Amen. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. The Bible said. और बाइबल कहती है. In the beginning was the word. शुरुआत में वचन था. The word was with God. परमेश्वर वचन के वचन परमेश्वर के साथ. And the word was God. और वचन परमेश्वर था. Listen to what Brother Branham says. अब देखिए वल भाई ब्रैनम ने क्या. And the words. और जो वचन था. Was invisible. वो अनदेखा था. The word was invisible. वचन अनदेखा था. Until the word was made flesh. जब तक कि वो देहधारी नहीं हुआ. Then the word. तब वचन. Became visible. दृश्य में आया. So when this word. और जब ये वचन. From the prophet. नबी के द्वारा. Becomes flesh. ये जब शरीर में आता देहधारी होता है. In a fivefold ministry. पांच प्रकार की सेवकाई में. You will see that invisible God. तब आप उस अदृश्य परमेश्वर को देखते हैं. Becomes visible. कि वो बिखरने लगा है. Right before your eyes. आपकी आंखों के बिल्कुल ठीक सामने. Hey. Oh glory. My glory. Hey. Hey. Thank you Lord. Thank you Jesus. Listen. सुने. I am talking about more than a sermon. मैं सुबह के संदेश के बारे में बात कर रहा हूं. More than preaching a message. उस संदेश से ज्यादा बात कर रहा हूं. I am talking about these voices, these virtues. इन आवाजों के बारे में बात कर रहा हूं. इन सद्गुणों के बारे में बात कर रहा हूं. Come into life. कि वो जीवन में आ रहे हैं. Because the prophet said. क्योंकि नबी ने कहा है. The ministry. ये सेवकाई. Has reached its perfection. वो उस सिद्धता तक पहुंचेगी. When Christ is reproduced. और जब मसीह उत्पन्न होगा. In the natural. ये इस स्वाभाविकता में. We have to see Jesus. हमें मसीह को देखना है. I'm not talking about jacket and tie. मैं जैकेट और टाई के बारे में बात नहीं कर रहा. Anybody can wear that. कोई भी उसे पहन सकता है. I am talking about the same life. मैं उसी जीवन के बारे में बात कर रहा हूं. That was in Jesus Christ. जो यीशु मसीह में थी. Poured into a son. उस पुत्र में तो उंडेल दी गई. उंडेल दी गई. उंडेल दी गई. Hallelujah. Do you see it? क्या आप देख पा रहे हैं? All that was in God. जो कुछ भी परमेश्वर में था. He poured into Christ. उसने मसीह में उंडेल दिया. All that was in Christ. जो मसीह में था. He wants to pour into the church. उसे कलीसिया में उंडेलना है. Everyone of you. आप हमें सारे. Get your own lick of fire. आपका अपना हिस्से का आग मिलेगी. Fire, fire, fire. वो आग मिलेगी हिस्से की. Fire, fire. वही आग मिलेगी. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh glory to God. परमेश्वर की महिमा हो. My God, my God, my God. So hey, Brother Branham. My Branham. So the word. इसलिए कि वचन. Was invisible. वो अनदेखा था. Until it became flesh. जब तक कि वो देहधारी नहीं हुआ था. Let's go. अब आगे बढ़ते हैं. 400 years. 400 साल. I think between Malachi and Matthew. और मलाकी और मत्ती के बीच में. No prophet. कोई नबी नहीं. No signs. कोई भी चिन्ह नहीं. No wonder. कोई भी चमत्कार नहीं. Just church. कोई भी केवल कलीसिया. Bishop so and so. बिशप फलाने ढिमाके. Pharisee so and so. फरीसी ये सब वो सब. Sadducee so and so. सदूसी ये सब. For years. बहुत सालों तक. People going to the temple. वो मंदिर में जाते थे. All of a sudden. एक एकदम से. A man looking crazy. एकदम एक अजीब दिखने वाला मनुष्य. A man named John. यूहन्ना. He come on the wilderness. वो जंगल में से बाहर आया. Repent. तो बोला पश्चाताप करो. Repent. पश्चाताप करो. Repent. पश्चाताप करो. Messiah is coming. क्योंकि मसीहा आ रहा है. Amen. Hallelujah.
So John's preaching interrupted the system of that day. उस समय के उस तंत्रकाल को उसने रोका. Everybody normal, normal, normal. हर कोई व्यक्ति बिल्कुल एक रूटीन में नॉर्मल चल रहा था. But John was different. लेकिन यूहन्ना बिल्कुल अलग था. So the same man to John. इसलिए यूहन्ना आया. And said, John, who are you? उसे पूछा कौन हो तुम? Are you the Messiah? क्या तुम मसीहा हो? Or should we look for someone else? कि हम किसी और को देखें? John said, no, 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 no. John said, no, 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 no. यूहन्ना ने कहा नहीं, बिल्कुल. The one coming after me. मेरे बाद एक आ रहा है. Fire! Fire! आग! Fire! आग! He will baptize you with fire. वो आपको आग से बपतिस्मा देगा. Brother Branham promise. भाई ब्रैनम ने वादा किया. Dynamics. वो गति की. Virtue. वो सद्गुण. सामर्थ. The anointing of God. परमेश्वर का अभिषेक. To strike the church. वो कलीसिया पे आना है. John. John have no picture of the man. यूहन्ना के पास उस मनुष्य की कोई तस्वीर नहीं थी. John have no cell phone. उसके पास कोई मोबाइल सेल फोन नहीं था. John have no smartphone. कोई भी स्मार्टफोन नहीं था. John have no picture. उसके पास कोई भी उसकी तस्वीर नहीं थी. Of what this man looking like. वो कैसा दिखता है. All John knows. लेकिन यूहन्ना जानता था. The spirit told John. आत्मा ने उसे बताया था. Listen carefully. ध्यान से सुने. The one. एक वो जो आना था. Will you see the dove resting? जिस पर वो पिंडोक उतरेगा. And remaining. और थोड़ा रहेगा. The one. वही. Will you see the dove come down? जिस पर पिंडोक उतर के आएगा. And remain. और रुका रहे, ठहरा रहे. Because sometimes the dove comes down. एक कई बार ऐसा होता है कि पिंडुक आता है. And because the person nature is a wolf. लेकिन उसके मनुष्य का स्वभाव एक भेड़िए जैसा होता है. The dove fly away. इसलिए पिंडुक उड़ जाता है. But he said a one. लेकिन वो look for the one. उसके दिल देखना. When that dove come on them. कि जब पिंडुक उस पर आए. That dove remain on them. जब वो डव वहां ठहरे, पिंडुक वहां ठहरा रहे. Next day. उसे दिन. Next day. अगले दिन. Here come Jesus. यीशु आया. In line. उस देश में. Notice. ध्यान से देखें. Jesus didn't push the people in front. यीशु ने लोगों को हटा दिया, आगे बढ़ा. I am Jesus. ऐसे नहीं आया कि मैं यीशु. Move away. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. साइड में हटो, मैं आ गया. No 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 no. ऐसा नहीं हुआ. Jesus. यीशु. Was in line. वो देश में था. He was in order. वो एक तरीके में था. There were brothers in front of him. उसके सामने भाई लोग थे. Looking to get baptized by John. देखिए वो यूहन्ना से बपतिस्मा लेने के लिए लाइन में थे. Jesus getting near. और यीशु और पास आने लगा. He's getting closer. और उसके नंबर आने लगा, पास आने लगा. That's the prophet he's going to. और वो नबी के पास जा रहा है. This is the Lamb of God. ये परमेश्वर का मेमना है. And when John saw him. और जब यूहन्ना ने उसे देखा. He said, you should baptize me. उसने देखा कि तुझे मुझे बपतिस्मा देना चाहिए. But Jesus said, यीशु ने कहा, that might be so. ऐसा ही होने दे. But we have to fulfill righteousness. हमें सारी धार्मिकता इसी से पूरी करनी है. I have to fulfill the word. हमें वचन को इसी से पूरा करना है. The lamb must be washed. मेमने को पहले धुलना है. The lamb must be baptized. पहले उसका बपतिस्मा होना है. And there and then. और उसी समय वही. Right there. वही पर. In that moment. उसी समय. The prophet. नबी. And the prophecy. और भविष्यवाणी. Right there. वही पर थे. It switch over. और वो एक दूसरे के ऊपर जा रहे थे. From the prophet. नबी से. To the prophecy. भविष्यवाणी की ओर. And I am telling you India. और मैं बता रहा हूँ भारत. That we are switching over. कि हम अब बदल रहे. From the prophet. नबी से. To the prophecy. भविष्यवाणी की ओर. There's a prophecy. वो भविष्यवाणी है. From another Ephesian. एक दूसरे एफसुस की. There's a prophecy. भविष्यवाणी है. Of a fivefold ministry. पांच प्रकार की सेवकाई की. Where true men of God. जहां पर परमेश्वर के सच्चे लोग. Genuine God called man. जहां पर परमेश्वर के बुलाए हुए लोग. Step forward. वो वहां पीछे करने चलने लगेंगे. With word on top of word on top of word. और वचन के ऊपर वचन होना चला जाएगा. With the seven voices. उन सात आवाजों के साथ. Lived voices. उन सात जीवित आवाजों के साथ. Oh my. Do you believe that? क्या विश्वास करते हैं? Wow. Listen to this. अब ध्यान सुने. True his sacrificial death on Calvary. This is Brother Branham. True his sacrificial death at Calvary. कलवरी
भी उसका बलिदान and his resurrection उसका पुनरुत्थान positionally placed the church in that realm और बिल्कुल ठीक प्रकार से उसी कलीसिया में रखा गया है that the same invisible God कि वही अदृश्य परमेश्वर could come into the individual ताकि उस व्यक्तिगत रीत से एक दूसरे पर आ सके and make his word visible ताकि उसका वचन दिखने लगे same God देखा आपने But the Bible talk about people crying for revival. भाई नाम उन लोगों के बारे में बात कर रहे हैं जो बेदारी के बारे में बात करते हैं। But he said, "You cannot have a revival." भाई नाम कहते हैं ऐसे बेदारी नहीं आएगी। Until we get God called men. जब तक कि हम परमेश्वर के द्वारा बुलाए गए लोग नहीं पाते हैं। Not man called men. नहीं कि मनुष्य ने मनुष्य को बुलाया इस स्त्री से। They have man called men. यहाँ पर ऐसा होता है कि मनुष्य ने मनुष्य को बुलाया। This man picked this man and chose this man. We're not talking about that. इस तरह से नहीं है कि किस मनुष्य ने किसी मनुष्य को ले लिया और बेदारी आ गई। हम इस बारे में बात नहीं कर रहे हैं। God called man. हम बात कर रहे हैं परमेश्वर ने द्वारा बुलाया गया मनुष्य की Because if God called you, अगर परमेश्वर ने आपको बुलाया है Nobody कोई भी नहीं can talk you out of it. आपके आपको उससे बाहर निकाल सकता है So Brother says, भाई ब्रह्म ने कहा When God wants to get the job done, जब परमेश्वर चाहता है कि काम पूरा हो He gets somebody who hardly knows his ABCs. वो उस व्यक्ति को लेता है जो उस बारे में बिल्कुल कुछ भी नहीं जानता होता है He gets somebody with no education. बिना किसी एजुकेशन के उनको बुलाता है To blow the mind of the intellectual. ताकि उन बुद्धिजीवी लोगों का दिमाग खराब कर सके Amen. You may be seated. आप बैठ सकते हैं Did you ever think? क्या आपने कभी सोचा? Why Jesus? क्या क्यों यीशु? Would pick fishermen? कि उसने मछुआरों को क्यों लिया? People who can't read and can't write. जो पढ़ नहीं सकते थे, लिख नहीं सकते थे. And have all those nice Pharisee sons in the temple reading Bible all day. जब तक उसके पास सारे फरीसी और ये सब थे जो बाइबल पकड़ के पढ़ा करते थे. The sons of the scribes and the Pharisees. और उन फरीसियों के बेटे और बच्चे और वो लोग भी थे They know scriptures. वो वचनों को जानते भी थे Peter don't know scriptures. और पत्रस को वचन भी नहीं मालूम था Peter know a little drinking. उसको मालूम नहीं था कि पीता कैसे a little smoking. वो सिगरेट पीना a little cursing. और शाद देना Peter is a rugged fisherman. वो एक अल्लाह मछुआरा था Peter not reading Bible and praising the Lord every day. वो बाइबल नहीं पढ़ता था और परमेश्वर की तारीफ नहीं करता था He is a fisherman. वो एक मछुआरा था He is cursing. वो उसका कजन भाई He is drinking. और वो पीता था He is a fisherman. वो भी मछुआरा And Jesus said, Come. और यीशु ने कहा आओ Amen. Amen. Amen, brother Das. Amen, भाई दास. Jesus said, Come. यीशु ने कहा आओ Listen to these words. ध्यान सुने And I will make you. और मैं तुम्हें बनाऊंगा A fisher of men. मनुष्यों को पकड़ने वाला Praise Jesus. Listen. क्या सुने You don't have to have CXC, GCE, degree. ये सब डिग्रियां You don't have to have an education. उसके लिए उसका एजुकेशन नहीं होना है All you need is to love and desire God. और केवल आपको चाहिए उसके परमेश्वर की इच्छा और प्यार आपके प्राणों में आ सके And God going to use you. और परमेश्वर आपको इस्तेमाल करने जा रहा है So tonight, इसलिए आज Brother Branham says, भाई ब्रैनम ने कहा, we can't have any revival. हमारे पास तब तक बेदारी नहीं होगी. Until we have God called men. तब तक हमारे पास परमेश्वर से बुलाए हुए लोग ना हो. That could take that big revival. जो कि इस बेदारी को आगे बढ़ा सके. Rugged men. वही अल्लाह लोग. Men who on the backside of the desert. जो रेगिस्तान के बिल्कुल पीछे लोग. Amen. I wish I could speak your language. काश मैं आपकी भाषा बोल सकता भाई I wish I could speak Punjabi. भाई बोलते काश मैं पंजाबी बोल सकता और हिंदी या हिंदी बोल सकता I'll preach in Hindi. मैं हिंदी में प्रचारता I'll preach in Punjabi. मैं पंजाबी में प्रचारता My God, maybe God will get the power of tongues. पर प्रभु ऐसा होने पाए कि वो भाषा की सामर्थ्य आ जाए That you can share in your own language. ताकि आप अपनी भाषा में सुन सके My God, I'm enjoying this. मैं इसको enjoy कर रहा हूँ. I love preaching to you. मुझे पसंद आ रहा है कि मैं प्रचार कर रहा हूँ. You are blessed. आप धन्य लोग हैं. You are inspired. तो आप प्रेरित लोग हैं. You are anointed. आप अभिषिक्त लोग हैं. Oh hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Amen. Glory to God. Praise God. Amen. Amen. So Brother Branham. इसलिए भाई ब्रैनम. In my message as I was with Moses. जो इस संदेश में जैसे मैं मूसा के साथ था उसमें. So I'll be with thee.
कि मैं तुम्हारे साथ हूँ. He is talking about Joshua. वो यहोशू के बारे में बात करता है. And Caleb. और कालेब के बारे में. Caleb is a new commander. और कालेब जो था वो नया कमांडर था. To lead the army, isn't that right? ताकि उस आर्मी के चला सके. It was a difficult task. वो एक बड़ा मुश्किल काम था. Because the people only hear about Moses. क्योंकि लोगों ने मूसा के बारे में सुना था. Moses, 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 Moses. केवल मूसा के बारे में सुना था. But now Moses is dead. लेकिन मूसा मर चुका है. Joshua is told to take over. और यहोशू अब सब चीजें लेने वाला है. Notice. ध्यान सुने. God didn't waste any time. परमेश्वर समय बर्बाद नहीं करता. God said. परमेश्वर ने कहा. God said. परमेश्वर ने कहा. Moses, my servant is dead. मूसा मेरा दास मर चुका है. Now Joshua. अब यहोशू. You take the people over. तू अब लोगों पार ले जा. No man. कोई मनुष्य नहीं. Shall be able to stand before thee. उसके तेरे सामने कोई मनुष्य नहीं खड़ा हो सकेगा. Based on thy life. कोई भी तेरे प्राण नहीं ले सकता. As I was with Moses. जैसे मूसा के साथ था. I will be with you. मैं तेरे साथ होऊंगा. As he was with the prophet. जैसे मैं नबी के साथ था. He will be with the bride. वो अब्दुल्ला के साथ होगा. He gonna be with you. वो आपके साथ होगा. He's gonna be with the 500. वो पांच डॉलर से एकता के साथ होगा. God exalted Joshua. परमेश्वर ने यहोशू को ऊपर उठाया. To be strong. ताकि वो सामर्थी हो. To be courageous. ताकि वो साहसी हो. You can be strong and don't have courage. दोनों को होना चाहिए. सामर्थ्य भी होना चाहिए और साहस भी होना चाहिए. Courage. साहस. Means you take your strength. ताकि इससे मतलब होता है कि आप अपनी सामर्थ्य ले. And put it to the front. ताकि सामने दे दें. That's courage. इसे साहस कहते हैं. When you don't feel like doing it. जब आपको ऐसा लग नहीं रहा करने के लिए. You do it anyhow. लेकिन आप कर भी रहे. That's courage. इसे साहस कहते हैं. Hallelujah. Hallelujah. You have to be strong. आपको सामर्थ्य होना है. You have to be courageous. साहसी होना है. One more thing. एक और बात. Meditate on the word. और वचन के अंदर बने रहना. Day and night. हर समय दिन रात. Don't turn to the left. ना दाएं देखना. Don't turn to the right. ना बाएं देखना. Don't bother with the missus association. किसी और एसोसिएशन के साथ नहीं जुड़ना. Don't bother with brothers and brothers. उसी तरफ मत देखना, इधर मत जाना. Stay in the word. वचन में ही बने रहना. The Holy Spirit. पवित्र आत्मा. Going to reveal the word to you. अपने वचन को आप पर प्रकट करेगा. Because the Holy Ghost alone. क्योंकि पवित्र आत्मा ही केवल. Is the revealer. वही करने वाला है. No man. कोई मनुष्य. No man. कोई मनुष्य. No man. कोई मनुष्य. To reveal it to you. प्रकट नहीं कर सकता आप पर. The Holy Ghost. लेकिन केवल पवित्र आत्मा ही कर सकता है. Man can speak it. वही बोलता है. But take the Holy Ghost to reveal it. पवित्र आत्मा ही को प्रकट करना होगा. I want to say it again. मैं दोबारा कह रहा हूँ. Man can speak the word. मनुष्य केवल इस वचन को बोल सकता है. Take the Holy Ghost. लेकिन पवित्र आत्मा ही चाहिए. To reveal the word. कि इस वचन को प्रकट कर सके. For example. उदाहरण के तौर पे. Jesus asked his own disciples. यीशु ने अपने चेलों से कहा. Who do men say I the Son of Man am? कि मनुष्य मेरे बारे में क्या कहते हैं, मैं कौन हूँ? No, when you ask a question, जब क्वेश्चन पूछा जाता है, about what others are saying, कि जब दूसरे क्या कह रहे हैं, it is easy to answer that. इसका आंसर देना बहुत आसान होता है. Some say you are John the Baptist. वो कुछ कहते हैं, वो Some say you are Elias. कुछ कहते हैं एलिया है. Some say you are this. वो कुछ कहते हैं ये है. But Jesus turned the guns on them. और यीशु ने उनकी तरफ बंदूकें मारी. He said, Who do you say I am? तुम क्या कहते हो मैं हूँ? You following me for 3.5 years. तुम 3.5 साल से मेरे पीछे हो. You have the books. तुम्हारे पास किताबें हैं. You have the tapes. तुम्हारे पास टेप्स हैं. Who do you say I am? तुम क्या कहते हो मैं हूँ? And you know what? आप जानते क्या? They didn't know. वो नहीं मालूम था. They didn't even know. They don't know. वो ने ये भी नहीं मालूम था कि उन्हें मालूम नहीं है. They thought they knew who he was. वो ही नहीं जानते थे कि वो कौन है. All I'm scratching my head. सब अपनी खोपड़ी फुचा रहे थे. All of a sudden, एकदम से Peter, पत्रस, Peter, पत्रस, they talk about the Christ. तू मसीहा है. The Son of the Living God. पर जीते परमेश्वर का पुत्र मसीहा है. Jesus. यीशु. He said, flesh and blood. मांस और लहू में. You didn't get it by email or fax. तुझे ईमेल नहीं आया था, फैक्स नहीं आया था. You didn't get it by SMS or WhatsApp. SMS और WhatsApp के जरिए नहीं मिला. You didn't get it by flesh and blood. तुझे ये सब मांस और लहू से नहीं मिला. Flesh and blood. मांस और लहू से नहीं. Had not revealed it unto you. उस पर ये बातें प्रकट नहीं करी. But my father. लेकिन मेरे पिता ने. The Spirit. उस आत्मा ने. The Lord. प्रभु ने. And upon this rock. उसी पत्थर पर. Upon this rock. उसी पत्थर पर. I will build my church. मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा. And the gates of hell. और जहन्नुम के फाटक भी. Will never prevail. उस पर प्रबल ना होंगे. You may be seated.
आप बैठ सकते हैं. Moses Musa was not permitted to take the children into the promised land. इसको इस बात की आज्ञा नहीं थी कि वो कलीसिया को लेकर आगे की ओर जा सके. Because he had failed. क्योंकि वो गिर गया था. Big prophet Moses. वो महान नबी मूसा. But Abraham said he failed. नबी ने कहा कि वो गिर गया था. Here we go. Are you ready? आप तैयार हैं? And the church organizations, और कलीसिया हैं, नामदारी कलीसिया हैं, denomination, और नामदारी कलीसिया हैं, has failed. वो they will not take the church over. वो कलीसिया को आगे की ओर नहीं ले जाएंगे. You will see where I get the inspiration from for this morning. ये आप इसको आत्मिक रीत से पाने पा रहे हैं, जाने पा रहे हैं. God will raise up a new system. परमेश्वर एक नया सिस्टम पैदा करेगा, उठाएगा. Inter-denominational system, उस नामधारी कलीसियाओं के सिस्टम के अंदर, by the power of God, परमेश्वर की सामर्थ के द्वारा, that will take the church into the promised land, ताकि उस कलीसिया को वादे के देश में ले जा सके. God, परमेश्वर, will take His Holy Spirit, परमेश्वर अपने आत्मा, पवित्र आत्मा को, and raise up His Joshua's, और अपने यहोशुओं को उठाएगा. To take the people, ताकि लोगों को ले जा सके, into the promise, उस वादे की वो देश में. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. The church world has failed. चर्च का सिस्टम गिर चुका है. So now, अब God, परमेश्वर, is about to raise up, ये उठाने जा रहा है, His Joshua, अपने यहोशुओं को, across the world, पूरी दुनिया भर में, across the world, पूरी दुनिया भर में, Joshua, यहोशू लोग, the Holy Spirit, पर पवित्र आत्मा, will anoint the sons of God, वो अपने पुत्रों को अनॉइंट करेगा, to cross Jordan, ताकि यरदन पार कर सके, conquer the land, ताकि जीता सके, and defy the land, ताकि उस देश को विभाजित करके अपना कब्जा ले सके. Hallelujah, hallelujah, oh glory to God, amen. नाम oh, hallelujah. Hallelujah. He said, oh, how the church ought to look this morning. चर्च को क्या देखना चाहिए? To find the spirit working among the people. ताकि उस आत्मा को जो लोगों में काम कर रही है. That's the spirit of God. वो परमेश्वर की आत्मा है. Risen up in the last day. इस आखिरी दिनों में उठी है. To take the people over into the land. ताकि लोगों को उठा के उस पवित्र उस देश में ले सके. In other words, दूसरे शब्दों में, not more word, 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 और वचन और वचन और वचन ऐसा नहीं. It has to switch. उसको बदलना है. To the spirit and the word. ताकि उस आत्मा वचन बदले. Dynamics and mechanics. उस यांत्रिकी और गतिकी में. The power of God. परमेश्वर की सामर्थ. Coming into the church. वो कलीसिया में आ रही है. Listen to these words. इसको ध्यान सुने. God called ministers. परमेश्वर के द्वारा बुलाए गए सेवक. Ought not to be stuffed up with theology. उस थियोलॉजी से भरने नहीं होने चाहिए. But have visited the land where we are going. उस देश को पहले देखा चुके हो जो हमने जाने वाले. Back evidence. ताकि उसके लिए वो सबूतों को लेके आ सके. Of divine love. ताकि उस दिव्य प्रेम का सबूत लेके आ सके. And divine power. उस दिव्य सामर्थ का. Of Jesus Christ. यीशु मसीह की जो है. To make known to dead congregation. ताकि उस मरी हुई सभा को there's a land beyond the river. कि बता सके कि वहां एक देश है नदी के पार. उसने क्या कहा? The pastors. Pastors has the authority. उनके पास अधिकार होना चाहिए. To cross over into that supernatural land. ताकि उस दिव्य देश में वो जा सके. And bring back to their church. ताकि वो अपने कलीसिया वापस ला सके. God open the blind eye. परमेश्वर ने अंधी आंखें खोली है. God raises the dead. उसने मूर्तों को जलाया है. God heals the sick. उसने बीमारों को चंगा किया है. He is the same yesterday. वो आज कल He is the same yesterday, today and forever. आज कल और जीवन एक सा है. So no man कोई मनुष्य could just come up and say, I am a fivefold minister. कोई भी ऐसे आके नहीं कह सकता कि मैं पांच प्रकार की सेवकाई का सेवक हूं. That could have worked years ago. वो एक बहुत पहले की बात है. But not now. अब नहीं. We have authority to try the spirits. इसलिए हमें पास अधिकार है कि हम उस आत्मा को परख सकें. We cannot say we are fivefold minister. हम ऐसा नहीं कह सकते कि हम पांच प्रकार के सेवक हैं. We have to say fivefold minister. हमें कहना पड़ेगा कि वो पांच प्रकार के सेवक. As interpreted by the prophet of Malachi 4. जैसा कि मलाकी चार के नबी ने उसका अनुवाद किया है. As interpreted by Elijah prophet. एलिया नबी ने जिस तरह से उसका अनुवाद किया है. Because God. क्योंकि परमेश्वर before man मनुष्य के सामने fivefold minister उस पांच प्रकार के सेवक के लिए God have to call that man aside उस मनुष्य को अलग करता है not the ministers association सेवक का एसोसिएशन से अलग करता है no उसको अलग नहीं करता है God परमेश्वर have to call that man aside उसको उस मनुष्य को अलग करता है put that man in a place of trial ताकि उसको उस जगह पर रख सके जहां परखा जा सके to test that man ताकि उसकी परख हो सके and to try that man ताकि उसकी परख हो सके he has to prove उसको ये प्रूव करना होता है
virtues are in him, then God places that man positionally. तब उस मनुष्य को परमेश्वर उस जगह पर रखता है. Visits him with an angel, ताकि उसका मुलाकात दूसर हो सके. And place him as a faithful minister, ताकि उसको पांच प्रकार की सेवकाई में स्थान कर सके. Then the angel, और तदूत is working with that man. उस मनुष्य के साथ काम करते हैं. Notice, ध्यान से सुने. Joshua, यहोशू, was only hearing the voice of God. केवल परमेश्वर की आवाज सुन रहा था. Is only when he encountered the captain of the host. जब उसने उस सेनापति से मुलाकात की थी. He got into a physical encounter. उसके सामने उसका शारीरिक आमने सामना हुआ था. With the angel of the Lord. परमेश्वर के दूत के सामने उसका आमने सामना हुआ था. And then Joshua, और तब यहोशू, was positionally placed as a warrior. उस जगह पर, उस ठीक जगह, उस जगह पर रखा गया था. Isn't that right? क्या सही नहीं है? So faithful minister, इसलिए पांच प्रकार का सेवक, will be a manifestation, वो एक प्रकटीकरण होगा, of a positionally placed son of God, पर उस पुत्र का जो परमेश्वर के द्वारा रखा गया है. Repeat that. Fivefold. पांच प्रकार. He's going to be a manifestation, वो इस चीज का प्रकटीकरण होगा, of a positionally placed son of God, उस पुत्र का जो परमेश्वर ने उस कोठी जगह पे रखा है. In other words, दूसरे शब्दों में, Jesus walking in two feet. यीशु दो पैरों पे काम कर रहा है. Not a church politician, किसी कलीसियाई पॉलिटिशियन के ऊपर नहीं. Not a message pope, किसी पोप के सामने नहीं. Not spiritual dictators, किसी भी ऐसे डिक्टेटर के सामने जो आत्मिक हो. It's going to be an adopted son, वो एक लेपालक पुत्र होना चाहिए. Veil in the pillar of fire, वो पवित्र आत्मा के द्वारा ढका हुआ होना चाहिए. With the seed germ in the body, ताकि उसके अंदर वो जीवन का जन्म हो सके, बीज हो. That will be the fivefold ministry. परमेश्वर पांच प्रकार की सेवकाई में है. God picks and ordains the fivefold ministry. परमेश्वर पांच प्रकार की सेवकाई उठाता है और नियोजित करता है. For the body of Christ, ताकि मसीह की उन्नति पाए. So the fivefold ministry, पांच प्रकार की सेवकाई, is not going to be a local ministry. वो एक लोकल मिनिस्ट्री नहीं होगी. It will be beyond local ministry. ये अनलोकल मिनिस्ट्री नहीं होगी. The fivefold ministry would be a ministry, एक ऐसी सेवकाई होगी, for the body of Christ, कि मसीह की देह के लिए काम कर सके. Last year in Lucknow, last year convention, पिछले साल लखनऊ में, there was a question that was asked. एक प्रश्न पूछा गया था. Are we going to get an international pastor? क्या हमारे पास एक अंतरराष्ट्रीय पास्टर होगा? And I answered that question. मैंने इसके बाद जवाब दिया था. If you're going to get that, you'll have an international pope. अगर आपके पास ऐसा होगा तो आपके पास अंतरराष्ट्रीय पोप भी होगा. There's not going to be no international pastor. इंटरनेशनल पास्टर नहीं होगा. It will be Jesus. वो केवल यीशु. In the office of a pastor. एक पास्टर के अंदर से होके हो. Jesus. यीशु. In the office of an evangelist. एक इवेंजलिस्ट के अंदर से होके हो. Jesus. यीशु. In the office of an apostle. अपोस्टल के. Not some man coming to take over anything. ऐसे नहीं किसी और की. Jesus not coming to take over India. यीशु ही होगा जो सब चीजों को कंट्रोल करेगा. Oh, hallelujah. Hallelujah. Politicians want to do that. वो पॉलिटिशियन ऐसा नहीं करने जा रहे. But Abraham, भाई ब्रानम, for a message, obey the voice of the archangel. Obey the voice. उसकी आवाज को सुनो इस संदेश में. Angelic beings, जो स्वर्गीय प्राणी हैं, is ordained ministers of God. वो परमेश्वर के द्वारा ठहराए गए सेवक हैं. And they come to bear a record of God. वो इसलिए आते ताकि परमेश्वर की गवाही दें. And they walk through mortal beings. और वो मरणहार लोग होते हैं. Just as they did to Daniel. जैसे कि दानियल था. But God's gift, लेकिन परमेश्वर का दान, is the spirit of God, वो परमेश्वर का आत्मा है, that comes down in the form of an angel, जो दूत के रूप में नीचे आता है. Now he is here tonight. अब देखिए यहां ध्यान सुने. He is here tonight. He's here tonight. वो आज यहाँ है. To minister to you people. ताकि वो आपकी सेवकाई कर सके. I am only his mouthpiece. मैं केवल उसका बोलने वाला फॉर्म हूँ. मैं माउथपीस हूँ. He is saying the spirit. आपने उसने आत्मा देखा था. Comes down in the form of an angel. उसने आत्मा दूत के रूप में नीचे उतरते देखा था. And walk through human beings. और उसने मनुष्य में से होते हुए कार्य करते देखा था. I am only his mouthpiece. मैं केवल उसका माउथपीस हूँ. So that is why, इसीलिए, when Brother Branham said the angel is here, जैसे नबी बोलता है कि दूत यहाँ है, he knew, वो जानता था, in the supernatural realm, इस अलौकिक आयाम में, he has full authority, उसके पास पूरे अधिकार हैं, because the angel is with him, क्योंकि वो दूत उसके साथ होता है. Every devil have to bow, हर एक शैतान को झुकना होता था, to
to the angel on the platform. जो उस दूत के सामने जो मंच पर होता है. Every sickness. हर एक बीमारी. Every disease. हर एक बीमारी. Every condition. हर एक After Sunday check itself. उसको झुकना होता था. To the angel. उस दूत के सामने जो मंच पे हो. On the platform. जो मंच पे. So therefore. इसलिए आगे. The fivefold ministry. पांच प्रकार की सेवकाई. Will have the angel. उसके वो दूत होंगे. Working with them. जो उसके साथ काम कर रहे होंगे the capstone spirit वो चोटी पत्थर की आत्मा उस पांच बड़ा सरकारी के ऊपर होगी that angel वो उस दूत के फॉर्म में होगी working with them जो उनके साथ काम कर रही होगी भाई ब्रानम he said these words उन्होंने ये शब्द कहे I want to keep it on again I want to continue here मैं यहाँ छोड़ा करूंगा God this is from adoption ये लेपालकपन से God is trying to place his church in position परमेश्वर अपनी कलीसिया को ठीक जगह रखना चाह रहा है what for कहे के लिए to manifest himself ताकि अपने आप को प्रकट कर सके not I have the biggest church इसलिए नहीं कि मेरे पास सबसे बड़ा चर्च है my church better than your church मेरी गली से आपकी गली से बड़ी है that is not what he is here for ये इसलिए नहीं है यीशु यहाँ he is trying वो चाह रहा है to place his church in position और उसकी कलीसिया को अच्छी जगह पर रखना चाह रहा है to manifest himself ताकि अपने आप को प्रकट कर सके here we go अब आगे जाते हैं get in one that he can work through वो एक को लेता जिससे कि थ्रू काम कर सके and say और कह सके here is my spirit ये मेरी आत्मा है flowing freely जो पूरी तरीके से बह रही है that man वो मनुष्य has the right motive and objective उसका सही उद्देश्य होता है that man heart is right उसका हृदय ठीक होता है there is no hindrance उसके बीच में कोई रुकावट नहीं होती for the flow of God to flow out of that man ताकि परमेश्वर का बहाव उसके बाहर ना निकल जाए इसलिए कोई रुकावट नहीं होती that man is empty वो मनुष्य खाली होता है that man like a pipe एक पाइप की तरह होता है God can just flow through him ताकि उसमें से परमेश्वर बह सके watch now when God sees that जब परमेश्वर उसको रोकता है this is Brother Branham I can work here मैं काम कर सकता हूँ I can place him मैं उसको वहां रख सकता हूँ adoption लेपालकपन place him उसकी जगह पर रखना manifest him प्रगटीकरण take him out there and put a ceremony on him और उस पर एक संदेश रख सकता हूँ visit him with an angel और उसके उसको एंजल के साथ विजिट कर सकता हूँ when God sees the spirit flowing freely जब परमेश्वर ये देखता है कि आत्मा ठीक से बह रहा है He can place that man और उस मनुष्य को ठीक जगह रखता है visit him with an angel ताकि उसके उसके साथ वो एंजल के साथ विजिट कर सके What is it? ये क्या है Adoption ले पालकपन Isn't that right? ये क्या सही नहीं है And when God manifests himself जब परमेश्वर अपने आप को प्रकट करता है He sends him out वो उसको बाहर भेजता है What he says is the truth जो भी वो कहता है वो सही होता है How do you judge him? आप उसको कैसे पहचानेंगे By how he says with the word क्योंकि वो कैसे वचन के साथ रहता है Not by his hair उसके बालों से नहीं Not by the color of his skin उसके रंग से नहीं Not by who he associates with वो किससे जुड़ा हुआ इससे मतलब नहीं By how he stays with the word वो कैसे वचन के साथ बना रहता है Isn't that right? कैसा ही नहीं है Now this fivefold manifested son ministry ये पांच प्रकार की सेवकाई के प्रकटीकरण पुत्र प्रकट किए हुए पुत्र must come to born again वो इस बात पाना चाहिए कि नया जन्म प्राप्त करें baptism of the Holy Ghost और ज्यादा बपतिस्मा हो must go to the place of trial उस परखे जाने पर इससे पार हो सके must add the life उस जीवन पर आ सके of second Peter 1:4-7 जो दूसरे पत्रस पहले चार से सात में है faith and virtue and knowledge विश्वास सद्गुण संयम notice ध्यान सुने when Jesus जब यीशु received his Holy Ghost उसने अपना पवित्र आत्मा पाया था without measure बिना किसी माप के power God upon him जब परमेश्वर सामर्थ्य उस पर था immediately तभी Immediately, अभी उसी समय, he was sent into the wilderness. उसी समय वो जंगल भेज दिया गया था, to be tempted of the devil, ताकि वो शैतान से परखा जा सके, to prove to the devil, ताकि शैतान को प्रूफ कर सके, he had power on the inside, कि उसके अंदर सामर्थ्य है, you can't see it. वो देख नहीं सकते you can't feel it. आप उसको महसूस कर सकते हैं power on the inside. वो सामर्थ्य आपके अंदर है to overcome. ताकि वो जीत सके the lust of the eyes. The lust of the eyes, आँखों की अभिलाषा the lust of the flesh, शरीर की अभिलाषा and the pride of life, और
जीवन की अभिलाषा. And Jesus did this. और यीशु ने ऐसा किया. Which is written. जो कि उसने कहा कि ये लिखा है. It's written. उसी का लिखा है. Just quote back the word to them. It's written. वापस वचन पर आया उसने कहा लिखा है. Jesus never demonstrated power. पर यीशु ने कभी सामर्थ्य को प्रकटीकरण नहीं किया. The devil. उस शैतान के सामने. Just it is written. उसने क्यों लिए कहा लिखा है. It is written. क्या लिखा है. It is also written. ये ऐसा भी लिखा है. Isn't that right? कैसा ये है. So it have to be the life. ये जीवन होना है. Of Christ. मसीह का. To be adopted son. Is that right? ले पाले पुत्र हो सके. Now listen this. Here we go. I'm almost done. मैं हो चुका हूं पूरा. बस God can take a man. परमेश्वर मनुष्य को लेता है. And adopt him into the family. और उसको एक परिवार मिलाता है. And give him something. और उसको कुछ देता है. So God bless a brother. परमेश्वर हमारे भाई को. In India or Africa or America or anywhere else. भारत में अफ्रीका में जहां भी हैं. And give him something. और कुछ देता है. We thank God for that. हमें परमेश्वर धन्यवाद देना चाहिए. But listen to what the prophet says. अब ध्यान सुने नबी क्या कहता है. God gave a brother something. एक भाई को परमेश्वर से कुछ देता है. First, पहले try that. उसको परखें. And see if it is right. देखें कि वो सही है कि नहीं है. He didn't say. उसने ये नहीं कहा. It is right because the brother says so. ये इसलिए ठीक है क्योंकि भाई ने ऐसा कहा. No. ऐसा नहीं है. Try it. उसे परखें. Bring it and come. उसको लेके आए और परखें. We try in angels. हम दूतों को परखते हैं. Every spirit. हर एक आत्मा को परखो. It's going to be tried. उसके परखा और परख होनी चाहिए. Because the two spirits. क्योंकि दो आत्माएं. Going to be so close. इतनी नजदीक होंगी. It will deceive the very elect. कि हो सके चुने हुए को भरमा दे. If it is possible. अगर हो सके चुने हुए को भरमा दे. So India. भारत. Don't gamble. इसलिए जुआ मत खेलें. ऐसे हिलाए मत. Don't shake that dice. ऐसे randomly हिलाए नहीं. Don't take any chances. ऐसे ही कोई भी चांस ना ले लें. Got to be the word. उसे वचन में होना जरूरी है. But Abraham said. भाई ब्रैनम ने कहा है. Try it. उसको परखें. See if it is right. कि देखें कि वो सही है कि नहीं है. If it is right. अगर वो सही है. You move with it. उसके साथ आगे बढ़ें. If it is not right. अगर वो सही नहीं है. Leave it alone. छोड़ दें उसे. But you're gonna try it. आपको परखना जरूरी है. Oh, praise the Lord. Do you believe that? Praise the Lord. क्या विश्वास करते हैं. Thank you, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Give him some praises. उसको कुछ तारीफ दें. So I'll say, कुछ तारीफ कर सकते हैं. Oh, glory to God. Hallelujah. So prepare yourself. इसलिए अपने आप को तैयार करें. Bride of Christ. मसीह की दुल्हन. Prepare yourself. अपने आप को तैयार कर. For the manifestation. ताकि प्रकटीकरण हो सके. Of God's spiritual judgment. उस यहोशुआ का जो परमेश्वर की ओर से है. To take the bride over. जो दुल्हन को पार ले जाएंगे. Into the promised land. उस वादे की विदेश में. Praise be to Jesus. प्रभु की तारीफ हो. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. प्रभु की तारीफ हो. Praise God. Hallelujah. Praise God. So, Brother Branham, I'm closing. मैं बंद करता हूँ. Ephesus here. यहां पर एफेसस सेट अस लाइक जोशुआ पोजिशनली. वो यहोशू को अच्छी जगह पर रखता है. ही सेड हाउ गॉड हैज सेट सम इन द चर्च. इसी तरीके से परमेश्वर कुछ लोगों को कलीसिया में रखता है. लेट मी टेक दैट स्लो. मैं धीरे से लेता हूं. हाउ गॉड. कैसे परमेश्वर हैज सेट सम इन द चर्च. लोगों को उसने कलीसिया में रखा है. थ्रू लेबर पेन्स. सही गर्ब के उन दर्दों के. लेबर पेन्स. उन गर्ब के दर्दों के. लाइक अ वुमन प्रेग्नेंट. जैसे कि लेबर टू ब्रिंग फॉर दैट चाइल्ड. और उसे उसको पीड़ाएं होती हैं. गर्भ की पीड़ाएं होती हैं. द सेम थिंग. उसी तरीके से. ओ दे गेट ट्रेमेंडस समटाइम. और वो बहुत तीव्र हो जाती है कभी कभी. व्हेन अ चर्च. जब कलीसिया. इज ग्रोइंग. जब आगे बढ़ती है. या ग्रोइंग. जब आगे बढ़ती है. गॉड आई वांट टू बी अडॉप्टेड. जब कलीसिया दर्द के मारे करहा रही है. आई वांट टू बी सील्ड. कलीसिया करहा रही होती कि मुझे मोहर बद होना है. देयर्स अ ग्रोइंग. वो करहाना होता है. गॉड आई वांट माय हस्बैंड डिलीवर्ड. मैं चाहता मेरी पति सही हो जाए. पति सही हो जाए. आई वांट माय वाइफ डिलीवर्ड. मैं चाहता मेरी पत्नी सही हो जाए. आई वांट माय चिल्ड्रन सेव. मैं चाहती हूं मेरे बच्चे सही हो जाएं. सेव देम. वो ग्रोइंग. वो करहाना होता है. ग्रोइंग. वो करहाना होता है. When the church is groaning. जब कलीसिया करहाती है. Under the persecution of the outside world. जब बाहर की दुनिया के अंडर में आके. Believing on the Lord Jesus. और यीशु मसीह पर विश्वास करने के द्वारा वो बाहर की कलीसिया. That the promise of the Holy Ghost. कि तब पवित्र आत्मा का बोझ वादा. Is just as real to us as it was to Pentecost. वो उसी तरीके से बिल्कुल सही और रियल होता है जैसे वो पेंटेकोस्ट के दिन था. Look what Brother Branham said here. अब ध्यान सुने हम किन भाई उन्होंने क्या कहते हैं. And there are ministers. और वहां सेवक होंगे. Telling the people. जो लोगों को बताएंगे. That they are the Holy Ghost. कि वो ही पवित्र आत्मा है. They don't need the Holy Ghost. उन्हें पवित्र आत्मा की जरूरत नहीं. That's supposed to be some hidden mystery. यहां पर कुछ छुपे हुए भेद होने जरूरत. False teachings to the people. ये लोग सामने झूठी शिक्षा लेके आएंगे. And the prophet saying here.
नबिया कहता है when a church जब कलीसिया is growing जब करा रही होगी believing the promise of the Holy Ghost पवित्र आत्मा के वादे पर विश्वास कर रही होगी just as real वो बिल्कुल वैसे ही वास्तविक होगा to us हमारे लिए as it was in Pentecost जैसे कि पेंटेकोस्ट के दिन था how they groan and cry on the labor pains और किस तरह से करहाती और रोती है उस गर्भ की पीड़ाओं से but when they are born लेकिन जब पैदा हो जाते हैं एंड और जब पोजिशनली बोर्न जब वहां पर किंगडम पैदा हो जाते हैं स्वर्ग राज में then the Holy Ghost तब पवित्र आत्मा has set in the church उस कलीसिया में आ जाती है some apostles कुछ some prophets कुछ apostles कुछ सभी करके कुछ शिक्षक हो गए some pastors कुछ पास्टर हो गए some evangelists कुछ evangelists हो गए then he given to them और तब पवित्र आत्मा दिया आती लोगों को speaking in tongues वो अन्य भाषा में बोलते हैं interpretation of tongues और वो आ जाता है अन्य भाषाओं में knowledge और ज्ञान wisdom बुद्धि gives of healing चंगाई का दान all kind of miracle और हर तरह के आश्चर्य कर्म होते हैं oh praise the name of the Lord praise the name of the Lord blessed be the name of the Lord प्रभु का नाम मुबारक हो so listen friends ध्यान सुने before you the people आप लोगों के लिए get your portion आप अपना भाग लें God has to give a fivefold ministry परमेश्वर को आपको एक पांच प्रवेश कर देनी है their portion और उनका भाग here's why इसलिए the fivefold ministry पांच प्रकार की सेवकाई is for इसलिए है the perfection of the saints ताकि परमेश्वर संत लोग पवित्र किए सिद्ध किए जाएं they have something और आपके पास कुछ होना होता है that they could give out to the people ताकि वो कुछ लोगों को दे सकें it will not be books and tapes वो बुक्स और टेप्स नहीं we have it for 50 plus years हमारे पास बहुत सारे हैं it has to be virtue वो उस पर सामर्थ होनी चाहिए it has to be a power वो उस पर सामर्थ होनी चाहिए you can't give what you don't have ताकि वो दे सके जो हमारे पास नहीं है you got to get it to give it उनके पास होना चाहिए वो दे सकें that's what Peter said उसे पत्रस ने कहा सर्वांगो सोना चांदी have I not मेरे पास नहीं है such as I have जो कि जो कुछ है I give it unto you मैं तुम्हें देता हूँ oh glory to God amen glory to God hallelujah hallelujah so may the Lord bless you और वो आपको बहुत आज से आशीष दे do you believe it is it क्या विश्वास करते हैं कि परमेश्वर going to raise a spiritual judgment अपने यहोशुआ को उठाने वाला है take the pride over ताकि दुल्हन को पार ले जा सके bless you God bless you Hallelujah.